इंग्लिस्तान में मुझे याद है जो, जो फफुल्ला खान साहब जब बीमार थे उनको कोई पच्चीस तीस साल से इंसुल ये इंसुलिन लग रही थी क्योंकि जब इंसुलिन बननी बंद हो जाए तो बाद दूसरी दवाएं जो आज के लिए ईद हुई वो भी असर नहीं दिखाती उस वक्त फिर डॉक्टर इंसुलिन पर डाल देते हैं जो फफुल्ला खान साहब जीरो हो बायदा दिन में दो तीन टीके लगाया करते थे ये बाद में शायद एक पे भी आ गए थे मगर लगाते ज़रूर थे उनको जो एक दफ़ा पता चला कि मैं होम्योपैथी में कुछ दस्तरस रखता हूँ तो उन्होंने मुझे भी पैगाम भेजा कि मुझे बताएँ तो होम्योपैथी में इसका भी इलाज है मैंने जो उनको नुस्खा दिया था वो बंगाल के हमारे एक अहमदी डॉक्टर थे वो वफात पा चुके हैं उन्होंने मुझे कहा था कि मेरे तजुर्बे में आया है इसको आप इस्तेमाल करके देखें वो था कैलकेरिया फॉस काली फॉस और नेट्रम फॉस और उसके अलावा नेट्रम सल्फ नेट्रम सल्फ अलग देते थे और ये तीनों इकट्ठी देते थे तो मैंने चॉइस साहब को यही नुस्खा लिख के भिजवा दिया कि आप ये इस्तेमाल करें वो चूँकि बहुत बाकायदा थे अपने और असूलों में भी बड़े बाकायदा थे खाने के भी परहेज थे चंद महीने के अंदर अंदर बिल्कुल शुगर उनकी ख़त्म हो गई ज्यादस कि बीमारी ख़त्म हुई दिखाई देती थी कोई अजीब बात यह है कि उन्होंने इंसुलिन मैंने उसी वक्त बंद कर दी थी वरना मैं उनको एहतियातन कहता कि अभी ना करें लेकिन उनका वो असूली आदमी थे जिस पर एतबार हो फिर पूरा एतबार करते उन्होंने कहा मैं कोई दवाई इस्तेमाल नहीं करूँगा यही जरूर रखूँगा यहाँ तक कि यहाँ जो इंस्टीट्यूट है रिसर्च का जूसे क्या नाम है उसका या जूसे कहलाता है वो प्रोफेसर जिसने इंसुलिन ईजाद की थी उसी के नाम पर यहाँ एक इंस्टीट्यूट है ज़्यादा के मरीजों का उनके लिए में ये बात आई क्योंकि चौहिस साहब को उस इंस्टीट्यूट के बाद माहरीन भी देखा करते थे कि इस तरह चौहिस साहब कहते हैं कि मैं होमोपैथिक दवाई से ठीक हो गया हूँ उन्हें कहा हमें यकीन नहीं आता इसलिए हमारी दरख्वास्त है कि आप तीन दिन के लिए हमारे इंस्टीट्यूट में दाखिल हो जाएं, डाइट हम आपको करवाएंगे और इंसुलिन नहीं देंगे आप अपनी मर्ज़ी से दवाइयाँ इस्तेमाल करें फिर हम चेक करेंगे चौस ने फिर मुझे लिखा कि मैं तीन दिन रहा हूँ उसके बाद क्लीन बिल की रिपोर्ट थी कोई ट्रेस इंसुलिन कर रही है ना इसका जाबित तस्कर नहीं रहा ये क्या सिक्स एक्स में हाँ लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूँ अभी बात खत्म नहीं की अभी कि हर जगह काम नहीं करती यही दवा बाज़ दूसरों को मैंने देखे देखा है बिल्कुल काम नहीं करती उसकी वजह वही है जो मैं आपसे इस वक्त गुफ्तगु कर रहा हूँ जिस पर कि बीमारी एक नाम है जिसकी वजूहत मुख्तलफ़ हैं बीमारी सबब नहीं है बल्कि नतीजा है और इसबाब इतने बेशुमार हैं और इतने मख् हैं कि चंद टुटकुलों के जरिए आप डॉक्टर नहीं बन सकते